Hi friends, welcome to my YouTube channel again. In this video I'm going to take the part 2 of the poem Ek Phool Ki Chaah. If you have not watched my part 1 of the poem, I'll be putting that in the description box. Okay, so let's continue with the poem. मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को अर्पित करके दिया पुजारी ने प्रसाद जब आगे को अंजलि भर के भूल गया उसका लेना झट परम लाभ सा पाकर मैं सोचा बेटी को माँ के ये पुण्य पुष्प दू जाकर मैं. So in the earlier part we had seen that how Sukhiya's father had reached inside the temple. So here it is written, मेरे दीप फूल लेकर वे अम्बा को, here अम्बा is God, को अर्पित करके. So over there you as a gift, as a भेंट, you actually you know we say अर्पित करना means to present it in front of the God. Okay, so when you present any kind of flower in out of love to God, when you present them in return, you get prasad. Okay, you get prasad. Prasad is something you get from the temple as a part of what you have given as a gift to God. Diya pujari ne prasad jab aage ko anjali bharke. So as a prasad he got flower also, and what you usually get as a prasad from temple is also given, but along with that flower which he had gifted to God, after keeping it to God, they give it back to you. Okay. So here Sukhiya's father is saying pujari, the saint over there, had given me the prasad, and anjali bharke means full of hands, in the full in hands full, a handful of flowers were also given to Sukhiya's father. Bhool gaya uska lena jhat param labh sa paakar main. So now Sukhiya's father got the flower which Sukhiya had asked to bring from God, and he was so happy that he forgot to take anything else from the saint. Socha beti ko ma ke ye punya pushpa du jaakar main. So ma here is a God, and the God's flower he thought, I just have to go to her and give this to her, because that was her last wish. Let's see. Kavi kehta hai ki pujari ne Sukhiya ke pita ke haathon se deep aur phool liye लिए और देवी की प्रतिमा को अर्पित कर दिया. सो नाउ पुजारी ने सुखिया के पिता के हाथों से दीप और फूल, ऑल वॉट एवर ही वॉन्टेड टू गिव एज अ गिफ्ट टू गॉड, वाज टेकन बाय द पुजारी, बाय द सेंट, एंड गिवन टू, प्रेजेंटेड इट इन फ्रंट ऑफ द गॉड. फिर जब पुजारी ने उसे दोनों हाथों से प्रसाद भर कर दिया तो एक पल को वह ठिठक सा गया, क्योंकि सुखिया का पिता छोटी जाति का था और छोटी जाति के लोगों को मंदिर में आने नहीं दिया जाता था. सो वेन इन रिटर्न प्रसाद वॉज गिवन बाय द सेंट टू सुखियाज फादर, ही गॉट यू नो फॉर अ सेकेंड ही गॉट स्केर्ड. वाई? बिकॉज हियर सुखियाज फादर इज एन अनटचेबल पर्सन. अछूत माने अनटचेबल. You know, in today's today we see it very less, I think, in maybe in some villages, but in other parts of the world we see it very less. But during earlier times, being untouchable and strictly following that rule was, you know, always followed by people in at those times, where they saw that people from nichli jati, or from you know, a person who was belonging to a low caste, they were told to be untouchable. They are not supposed to be touched. So here Sukhiya's father is an untouchable. Sukhiya ka pita apni kalpana mein hi apni beti ko devi maa ka prasad de raha tha. So now Sukhiya's father got scared, because he is untouchable, so he is scared what will happen next. And in his mind, in his dream, kalpana, he was thinking about giving this devi maa's prasad to his daughter. Let's see what happens next. Singh paur tak bhi aangan se nahi pahunchne main paya, सहसा यह सुन पड़ा कि कैसे यह अछूत भीतर आया, पकड़ो देखो भाग न जावे, बना धूर्त यह है कैसा, साफ स्वच्छ परिधान किए हैं भले मानुषों के जैसा. सो नाउ व्हाट हैपेंस, सिंह पौर तक भी आंगन से मींस ही डिडंट, ही हैडंट केप्ट हिज पौर मींस हियर हिज फीट, ही डिडंट इवन रीच आंगन, दैट इज एट द यू नो एट द मेन डोर ऑफ टेम्पल, ही हैड नॉट इवन रीच्ड देयर. सहसा यह सुन पड़ा, सडनली ही हर्ड, सहसा मीन्स सडनली, ही हर्ड वॉट, कैसे यह अछूत भीतर आया. समवन वाज सेइंग, हाउ डिड दिस अनटचेबल पर्सन कम इनसाइड. अछूत मीन्स अनटचेबल, भीतर, इनसाइड.
पकड़ो देखो भाग न जावे. सो दैट पर्सन इज सेइंग कैच सो दैट ही डजंट रन अवे. बिकॉज इन दोज डेज इट वॉज वेरी स्ट्रिक्ट दैट एन अनटचेबल शुडंट कम टू अ टेम्पल. बना धूर्त यह है कैसा, साफ स्वच्छ परिधान किए हैं भले मानुषों के जैसा. जस्ट लाइक भले मानुष मीन्स अ नॉर्मल गुड ह्यूमन बींग, ही हैज कम साफ क्लीन स्वच्छ साफ एंड वेरी क्लीन इन वेरी क्लीन मैनर वेरी क्लीन ड्रेसिंग ही हैज कम इन साइड द टेम्पल जस्ट लाइक एनी अदर ऑर्डिनरी ह्यूमन बींग. Actually, he is also an ordinary human being, but this is what they believed in, that he was not an ordinary person. He is belonging to a low caste, a person who is untouchable. So, let's see how is its vyakhya being written. कवि कहता है कि अभी सुखिया का पिता प्रसाद लेकर मंदिर के द्वार तक भी नहीं पहुंच पाया था कि अचानक किसी ने पीछे से आवाज लगाई, अरे यह अछूत मंदिर के भीतर कैसे आ गया, इसे पकड़ो कहीं ये भाग न जाए. सो एज आई सेड ही वाज जस्ट रीचिंग द डोर एंड बाय द टाइम दे कॉट हिम एंड सेड हाउ डिड दिस अनटचेबल कम इनसाइड, गो एंड कैच हिम. किसी ने कहा कि इस चालाक नीच को तो देखो कैसे साफ कपड़े पहने हैं ताकि कोई इसे पहचान न सके. सो समवन सेड लुक एट हिम हाउ ही हैज वोर्न सो क्लीन क्लोथ्स एज सो दैट नो वन रिकॉग्नाइजेस हिम एज अनटचेबल. कवि यहाँ यह दर्शाना चाहता है कि निम्न जाति वालों का मंदिर में जाना अच्छी नहीं माना जाता. सो हियर द पोएट इज ट्राइंग टू पिक्चराइज ही ट्राइंग टू पुट आर फोकस पुट आर अटेंशन टूवर्ड्स हाउ एन अनटचेबल पर्सन वॉज नॉट अलाउड टू एंटर टेम्पल जस्ट लाइक एनी अदर ऑर्डिनरी ह्यूमन बींग. दिस इज वॉट पीपल हैड प्रैक्टिस्ड अर्लियर. Even today, I think in some of the villages, we can see all these things being followed. पापी ने मंदिर में घुसकर किया अनर्थ बड़ा भारी, कलुषित कर दिया है मंदिर की चिरकालिक शुचिता सारी. सो पापी मीन्स अ पर्सन हु डज सिन. सो हियर नाउ सुखिया'स फादर इज सेड टू बी अ पापी व्हेन एक्चुअली ही हैज डन नो अदर सिन बट ही इज बिलोंगिंग टू अ लो कास्ट. सो दे आर सेइंग हाउ सी अ पापी अ सिनफुल पर्सन हैज कम इनसाइड द टेम्पल एंड मेड अनर्थ means something bad he has created to the temple. Kalushit kar diya hai, kalushit means he had as I said he has made a mess, he has made the temple bad, okay, a place of dirt. Why? Because just there was a untouchable person over there. Chirkalik means for so many years. Shuchita, shuchita means cleanliness. So for so many years the saints are saying the temple we had kept clean, he has come and made it all bad, made it all a mess. ओके okay. ए क्या मेरा कलुष बड़ा है देवी की गरिमा से भी, किसी बात में हूं मैं आगे माता की महिमा के भी. सो नाउ सुखिया'स फादर इज थिंकिंग दैट इज मी बीइंग हियर, ओके मी बीइंग इन द टेम्पल दो आई एम एन अनटचेबल पर्सन, इज दैट थिंग दैट इज गोइंग टू यू नो मेक द प्लेस ऑफ देवी माँ अ प्लेस ऑफ गॉड डर्टी जस्ट बिकॉज आई एम प्रेजेंट हियर. इज दैट समथिंग रियली ट्रू, दैट इज वट इज थिंकिंग. सो हियर द पोएट इज मेकिंग अस थिंक दैट इज दैट इवन अ बिग डील दैट अ पर्सन हु इज अनटचेबल हैज जस्ट एंटर्ड एंड योर एंटायर टेम्पल हैज बिकम बैड, इज दैट इवन पॉसिबल. मेरा कलुष बड़ा है मीन्स मी बींग डर्ट इज इट बिग, देवी की गरिमा से भी इज इट बिगर देन देवी यू नो हर ऑल हर प्रेजेस इज इट बिगर देन हिज बींग अनटचेबल. किसी बात में हूं मैं आगे माता की महिमा के भी मीन्स ही इज सेइंग एम आई सो इम्पोर्टेंट इन फ्रंट ऑफ गॉड. लेट्स सी हाउ टू सी इट्स राइट इट्स व्याख्या. कवि कहता है कि किसी ने कहा कि मंदिर में आए हुए सभी भक्त सुखिया के पिता को पापी कह रहे थे. सो नाउ एवरीवन स्टार्टेड सेइंग ही इज अ सिनफुल पर्सन. वे कह रहे थे कि सुखिया के पिता ने मंदिर में घुसकर बड़ा भारी अनर्थ कर दिया है और लंबे समय से बनी मंदिर की पवित्रता को अशुद्ध कर दिया. सो ऑल द प्यूरिटी दैट द टेम्पल हैज बिकम इम्प्योर अकॉर्डिंग टू पीपल. वाई? बिकॉज ही वॉज अनटचेबल. इस पर सुखिया के पिता ने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता था कि माता की महिमा के आगे उसकी अशुद्ध अधिक भारी हुई. सुखिया के पिता के कहने का तात्पर्य यह था कि जब माता ने ही सभी मनुष्यों को बनाया है तो उसके मंदिर में आने से मंदिर अशुद्ध कैसे हो सकता है. सो हियर सुखिया'स फादर इज थिंकिंग द सेम गॉड हैज क्रिएटेड दिस अनटचेबल बीइंग एंड ऑल अदर ह्यूमन बीइंग्स. सो हाउ कैन बिकॉज ऑफ वन ऑफ द क्रिएशन ऑफ द सेम गॉड हैज कम इनसाइड द टेम्पल हाउ डज गॉड बिकम इम्प्योर. दिस इज समथिंग वी ऑल हैव टू थिंक. लेट्स सी द नेक्स्ट लाइन्स. माँ के भक्त हुए तुम कैसे, करके यह विचार खोटा, माँ का सम्मुख ही माँ का तुम
गौरव करते हो छोटा सो. नाउ सुखिया फादर इज थिंकिंग दैट यू ऑल बीइंग फॉलोअर्स ऑफ द सेम मां द सेम गॉड हाउ कैन योर विचार विचार मीन्स योर थॉट बी सो खोटा खोटा मीन्स बी सो स्मॉल सॉरी या सो मां से भक्त सो ही सेइंग बीइंग फॉलोअर ऑफ मां गॉड हाउ कैन योर थॉट्स बी सो स्मॉल मां के सम्मुख ही मां का तुम गौरव करते हो छोटा सो ही सेइंग यू आर मेकिंग ऑल द यू नो प्रेजेस ऑफ गॉड वेरी स्मॉल बिकॉज ऑफ दिस स्मॉल थिंकिंग ऑफ दीज पीपल ओवर देयर ओके इट इज देयर थॉट दैट इज स्मॉल एक्चुअली कुछ ना सुना भक्तों ने झट से मुझे घेर कर पकड़ लिया मार मार कर मुक्के घुसे धम से नीचे गिरा दिया सो धम से नीचे गिरा दिया सो व्हाट हैपेंस नो वन हर्ड व्हाट ही वाज सेइंग एंड दे जस्ट कॉट हिम एंड पकड़ लिया मार मार कर दे स्टार्टेड बीटिंग हिम धम से नीचे गिरा दिया दे हैड पुश्ड हिम डाउन एंड दे स्टार्टेड बीटिंग हिम जस्ट इमेजिन व्हाट काइंड ऑफ पेनफुल कंडीशन इज बीइंग पोर्ट्रेड ओवर हियर लेट्स सी इट्स व्याख्या कवि कहता है कि सुखिया के पिता ने भक्तों से कहा कि उसके मंदिर में आने से मंदिर अशुद्ध हो गया है इस तरह का घटिया विचार यदि तुम सबको सबके मन में है तो तुम माता के भक्त कैसे हो सकते हो सो यर एज आई सेड द कवि इज ट्राइंग टू से दैट सुखिया फादर इज थिंकिंग इफ यू आर द ट्रू फॉलोअर्स ऑफ गॉड हाउ कैन यू डू दिस टू मी आई मीन हाउ कैन यू कीप अ स्मॉल थॉट लाइक दिस दैट एन अनटचेबल पर्सन विल मेक द एंटायर टेम्पल इम्प्योर यदि वे लोग उसकी अशुद्धता को माता की महिमा से भी ऊंचा मानते हैं तो वे माता के ही सामने माता को नीचा दिखा सो ही सेइंग that if you think that just because of me being untouchable it has you know vanished away or made all the good things of God vanish then it is your thought that is small okay and not me he's trying to say I am not the small person over here your thought is small and that's why you think that just by me being entering the temple the God has become impure lekin uski baaton ka kisi par koi asar nahi hai but no one had was listening to him and no one cared about what he was saying logon ne use gher liya they caught him and started beating him us par ghuson aur laaton ki barsaat karke use niche gira diya they started beating him they made him fall down and they started beating him let's see the next lines mere haathon se prasad bhi bikhar gaya ha sab ka sab hi अभागी बेटी तुझ तक कैसे पहुंच सके यह अब सो नाउ सुखिया's फादर सेइंग दैट फ्रॉम हिज हैंड व्हेन दे मेड हिम फॉल डाउन ऑल द प्रसाद हैड बिखर गया स्प्रेड ओवर देयर इट फेल फ्रॉम हिज हैंड हाय अभागी अभागी मींस हाउ अनलकी बेटी ही सेइंग हिज डॉटर टू बी अनलकी व्हाई बिकॉज ही इज अनटचेबल एंड ड्यू टू विच ही विल नॉट बी एबल टू रीच टू हिज डॉटर ओके ही थिंक्स दैट हाउ अभागी यू आर that you are a daughter of this untouchable person because that is what they are portraying here they are trying to show that such people are unlucky when actually there is no thing called luck and unluck over here right kaise pahunch sake yeh ab how will I bring this fool to you न्यायालय ले गए मुझे वे 7 दिवस का दंड विधान सो दे टुक हिम टू न्यायालय सॉरी न्यायालय इज अ प्लेस वेयर यू गेट जस्टिस दैट इज यू कैन से अ कोर्ट सो ही वाज टू took over there and 7 days ka dand vidhan means they gave him a you know a punishment of 7 days he had to stay over there for 7 days mujhko hua tha mujhse devi ka mahan apman what had happened from me I had done apman of devi apman means I had insulted devi when actually he hadn't done anything but this is what people believed let's see its vyakhya कवि कहता है कि जब भक्तों ने सुखिया के पिता की पिटाई की तो उसके हाथों से सारे का सारा प्रसाद बिखर गया वह दुखी हो गया और सोचने लगा कि उसकी बेटी का भाग्य कितना बुरा है क्योंकि अब उसकी बेटी तक प्रसाद नहीं पहुंचने वाला सो एज आई सेड ऑल द प्रसाद हैड फेल ओवर देयर एंड ही स्टार्टेड थिंकिंग हाउ अनलकी हिज डॉटर वॉज बिकॉज ही वॉज नॉट एबल टू ब्रिंग इट टू हर लोग उसे न्यायालय ले गए वहां उसे 7 दिन जेल की सजा सुनाएगी दे टुक हिम टू फॉर द जस्टिस एंड ही वॉज गिवन पनिशमेंट ऑफ 7 days अब सुखिया के पिता को लगने लगा कि अवश्य ही उससे देवी का अपमान हो गया है तभी उसे सजा सो नाउ इवन सुखिया's फादर स्टार्टेड थिंकिंग मे बी आई हैव इंसल्टेड रियली आई हैव इंसल्टेड गॉड ऑफ विच आई एम गेटिंग दिस punishment of 7 days so just think what was his mistake here that he is being punished so much over here let's see the next lines maine swikrit kiya dand vah sheesh jhuka kar chup
छुप ही रह, उस असीम अभियोग दोष का क्या उत्तर देता, क्या कह। सो नाउ मैंने स्वीकृत किया मीन्स आई अग्रीड, ही अग्रीड दैट ओके आई हैव डन दिस एंड ही अग्रीड फॉर द दंड दैट इज पनिशमेंट। शीश इज सर दैट इज हेड, झुकाकर ही केप्ट हिज हेड पोर्ड डाउन बिकॉज हियर ही अग्रीड दैट यस आई हैव डन अ मिस्टेक। उस असीम अभियोग दोष का, दैट इज असीम मीन्स वेरी बिग, ओके। अभियोग इज वॉट ही इज बींग आरोप्ड ऑफ, वॉट इज बींग said of that he had he was untouchable and he came to temple, this is what big mistake he did. Kya uttar deta, he kya kahe, he saying what answer would I have given over there, what should I give as an answer to them, okay, when they say, when they are saying this and they are not listening to him, what answer will he give them। 7 roj ki raha jail mein ya ki wahan sadiya biti, so though he had to stay in jail for 7 days, he felt as if sadiya biti, he was living there for many years। अविश्रांत बरसा के भी आंखें तनिक नहीं रहती, अविश्रांत मीन्स विदाउट एनी रेस्ट, विदाउट एनी कंट्रोल, हिज आईज, फ्रॉम हिज आईज ऑल द टीयर्स वर फॉलिंग डाउन एंड ही स्पेंट हिज डेज इन जेल क्राइंग एंड क्राइंग। ही इज क्राइंग, व्हाई इज ही क्राइंग, बिकॉज ही इज इन टेंशन अबाउट हिज डॉटर हु वॉज देयर लाइंग ऑन द बेड, हु वॉज यू नो मौत के मुंह पर थी वो, ही शी वॉज ऑन द वर्ज ऑफ डेथ। व्याख्या, कवि कहता है कि सुखिया के पिता ने सिर झुकाकर चुपचाप उस दंड को स्वीकार कर लिया। उसके पास अपनी सफाई में कहने को कुछ नहीं था, इसलिए वह नहीं जानता था कि क्या कहना चाहिए। जेल के वे 7 दिन सुखिया के पिता को ऐसा लगे थे जैसे कई सदियां बीत गई हो, उसकी आंखें बिना रुके बरसने के बाद भी बिल्कुल नहीं सूखी थी। सो एज आई सेड, ही फेल्ट एज वी 7 डेज वर मेनी इयर्स एंड ही वाज continuously crying over there and still his eyes were not sukhi, he means didn't become dry, it was always wet thinking about his daughter। let's see the next lines। dand bhog kar jab main chhoota pair na uthte the ghar ko, piche thel raha tha koi bhay jarjar tanu panjar ko। so dand bhog kar means after my dand, after my punishment, when I was chhoota, when I was left out, okay, from the jail, pair na uthte the ghar ko, I couldn't bring my, you know, he felt as if he couldn't walk, he couldn't take his pair, his feet towards his house। piche tel raha tha koi bhay jarjar tanu panjar ko, so here his tanu panjar means his body, his panjar means a skeleton system, that is here they are trying to say Sukhya's father had become very thin, very weak a person, and due to which he couldn't even walk, he felt as if piche tel raha tha, he felt as if someone was pushing him back, pushing him behind। पहले की सी लेने मुझको नहीं दौड़कर आई वह, उलझी हुई खेल में ही हाँ अब की दीना दिखाई वह। सो नाउ सुखिया फादर सिंह, जस्ट लाइक अर्लियर टाइम्स व्हेन ही रीच्ड हिज हाउस, देयर वाज नो हिज डॉटर डिडंट कम टू यू नो वेलकम हिम, नहीं दौड़कर आई, ही शी डिडंट रन एंड कम टू हिम। उलझी हुई खेल में ही हाँ, ही सेइंग शी माइट बी इन सम काइंड ऑफ हर गेम्स, दैट इज व्हाट यूजुअली हैपेंस, दैट इफ शी इज नॉट कमिंग टुवर्ड्स हिम दैट मीन्स शी वाज प्लेइंग इनसाइड, बिजी प्लेइंग। अब की दीना दिखाई वह, ही कुडंट फाइंड हर। लेट्स सी व्हाट हैपेंस, फर्स्ट लेट्स लुक इनटू द व्याख्या। कवि कहता है कि जब सुखिया का पिता जेल से छूटा तो उसके पैर उसके घर की ओर नहीं उठ रहे थे, उसे ऐसा लग रहा था जैसे डर से भरे हुए उसके शरीर को कोई धकेल कर उसके घर की ओर ले जा रहा था। जब वह घर पहुंचा तो हमेशा की तरह उसकी बेटी दौड़कर उसे मिलने नहीं आई, ना ही वह उसे कहीं खेल में उलझी हुई दिखाई दी। सो द पोएट डिडंट फाइंड हर व्हेन ही रीच्ड देयर एंड ही कुडंट फाइंड हर इवन प्लेइंग इनसाइड द हाउस। लेट्स सी व्हाट हैपेंस, उसे देखने मरघट को ही गया दौड़ता हुआ वहां। मरघट इज सेमेटरी, सिमेट्री, सो वेर यू नो डेड बॉडीज आर केप्ट, ही रैन ओवर देयर। मेरे परिचित बंधु प्रथम, परिचित बंधु मीन्स ऑल हिज रिलेटिव्स, फूंक चुके थे उसे जहां, फूंक चुके थे मीन्स दे हैड ऑलरेडी बर्नड हर बॉडी, मीन्स शी इज ऑलरेडी डेड। सो जस्ट सी व्हाट अ पेनफुल कंडीशन इज यू नो द पीपल गोइंग थ्रू ओवर देयर जस्ट बिकॉज ही वॉज अनटचेबल। बुझी पड़ी थी चिता वहां पर, छाती धधक उठी मेरी, सो ही सॉ चिता, दैट इज हर एशेज वर देयर आफ्टर बींग बर्नड, एंड हिज छाती, हिज हार्ट धधक उठी, स्टार्टेड ट्रेम्बलिंग सडनली। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राख की थी डेरी, सो ही सेज हाय माय स्मॉल फ्लावर लाइक यू नो कोमल बच्ची, माय डॉटर हैड बिकम अ हीप ऑफ एशेज नाउ, शी वॉज जस्ट एशेज।
व्याख्या कवि कहता है कि सुखिया के पिता को घर पहुंचने पर जब सुखिया कहीं नहीं मिली तब उसे सुखिया की मौत का पता चला। वह अपनी बच्ची को देखने के लिए सीधा दौड़ता हुआ शमशान पहुंचा, जहां उसके रिश्तेदारों ने पहले ही उसकी बच्ची का अंतिम संस्कार कर दिया था। अपनी बेटी की बुझी हुई चिता देखकर उसका कलेजा जल उठा। उसकी सुंदर फूल सी कोमल बच्ची अब राख के ढेर में बदल चुकी थी। सो नाउ as I said, he reached over there. He couldn't find her, and he understood that now she is dead. And he found her in ashes, which her body was already burnt by his relatives. अंतिम बार गोद में बेटी तुझको ले ना सका मैं हाँ, एक फूल माँ का प्रसाद भी तुझको दे ना सका मैं हाँ। So अंतिम बार, at last, I couldn't even take you in my lap, गोद, तुझको ले ना सका, I couldn't take you, एक फूल माँ का प्रसाद, you had asked me as your last wish. A flower from the mother as a prasad, even that I couldn't give you. Let's see the vyakhya. Kavi kehta hai ki Sukhya ka pita Sukhya ke liye dukh manata hua rone laga. Usse afsos ho raha tha ki vah apni beti ko antim bar in the end couldn't even take her in the lap, god mein na le saka. Usse is baat का भी बहुत दुख हो रहा था कि उसकी बेटी ना उससे ने उससे केवल माता के मंदिर का एक फूल लाने को कहा था, वह अपनी बेटी को वह देवी का प्रसाद भी ना दे सका। सो इज ऑल्सो सैड दैट हिज डॉटर हैड जस्ट आस्ट फॉर अ फूल फ्रॉम देवी माँ, इवन दैट फ्लावर कुडंट बी ब्रॉट बाय हिम। सो दिस इज वॉट द हियर द पोएट इज ट्राइंग टू शो थ्रू द पोएम, द पेनफुल कंडीशन ऑफ एन अनटचेबल पर्सन दैट इज बीइंग सेड बाय द पोएट थ्रू दिस पोएम। And I hope I was clear. I made it clear how, though this poem is big. And thank you so much for watching my video. Don't forget to like, share, and subscribe.